हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल आउटग्रोथ में। दोस्तों, आज की जो अपनी वीडियो है वो इम्पोर्टेंट होने वाली है, इसलिए क्योंकि आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कि जो सरकारी जॉब के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हो, उसमें टाइपिंग टेस्ट जो होता है वो किस प्रकार से होता है। मैं पिछले 5 सालों से एलडीसी की पोस्ट पर सिलेक्टेड था और अब मैं यूडीसी में मेरा प्रमोशन हो गया है। तो मैंने टाइपिंग टेस्ट जो दिया था वो किस प्रकार से मेरा टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं। और सभी विभाग की अलग अलग अपनी जो पैटर्न होता है उसमें किस प्रकार से टाइपिंग टेस्ट होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। रेलवे में भी अगर आप कोई क्लर्क की टाइपिंग टेस्ट देते हो तो उसमें रेलवे में अलग पैटर्न होता है। एसएससी में अगर आप क्लर्क की पोस्ट पर टाइपिंग टेस्ट देते हो तो उसमें अलग अपना पैटर्न होता है। तो डिटेल से हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। आगे भी और आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे कि इफिशिएंसी का टेस्ट किस प्रकार से होता है और आपको टाइपिंग के अंदर स्पीड किस प्रकार से बढ़ानी है, एक्यूरेसी किस प्रकार से अपने को मेंटेन करनी है। तो सारी जो वीडियोज आएगी वो इसी चैनल पर आएगी। तो अगर आपको ज़्यादा सीखना है टाइपिंग से रिलेटेड, एफिशिएंसी से रिलेटेड, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लेना, ताकि नई वीडियो की जो भी नोटिफिकेशन आए वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम चलते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से टाइपिंग टेस्ट होता है। कई जो विभाग होते हैं उसके अंदर क्या होता है कि एक आपको लाइन दी हुई होती है, जैसे इस प्रकार से लाइन दी हुई मिलेगी आपको। और अगर उसमें जैसे ये पहली लाइन हम लिखेंगे और जैसे इंटर प्रेस करेंगे तो अपने आप दूसरी लाइन आ जाएगी। ठीक है। कुछ एक विभाग जो बोर्ड होते हैं उसमें एक पूरा पैराग्राफ होता है, तो उसमें अपने को पता नहीं चलता कि कौन सी लाइन में हम टाइपिंग कर रहे हैं और कौन सा हम वर्ड लिख रहे हैं। तो उसमें ज़्यादा चांस होते हैं अपने कोई भी वर्ड छूटने का। अगर एक वर्ड इस प्रकार से छूट गया तो अपना पूरा का पूरा जो मिसमैच हो जाएगा। ठीक है। तो सबसे बेस्ट यही रहता है कि एक लाइन, जैसे ऊपर ये लाइन चल रही है, हमने जैसे ही इस लाइन को टाइप किया तो टाइप करने के बाद में जैसे ही हम इंटर प्रेस करेंगे तो हमारा क्या होगा, नई लाइन जो है वो टाइपिंग की आ जाएगी इसमें। जैसे यहाँ पे मैंने ये टाइप कर दिया, अब जैसे ही मैं इंटर प्रेस करता हूँ तो ये जो दूसरी लाइन है वो ऊपर शो होने लगेगी। लेकिन कुछ विभाग में पूरा अपने पास पैराग्राफ दिया होता है और उसको हम टाइपिंग करते हैं। जैसे ये है तो हम इसको टाइपिंग करेंगे। अब यहाँ पर कोई भी जो मेरा टेक्स्ट मिसमैच हो रहा है या रॉन्ग टाइप कर दिया तो कई विभागों में, कई बोर्ड में ये बैक स्पेस की अनुमति होती है कि आप बैक स्पेस यूज कर सकते हो। और कईयों में पूरा का पूरा हमें वर्ड जो है वो छोड़ना पड़ता है। जैसे मैंने यहाँ पर गलती से ये टाइप कर दिया, यहाँ पे सी दोबारा लिख दिया, तो अब मैं इसको बैक स्पेस देके कट करूंगा। अगर ये अनुमति देता है तो मैं कट करके इसको एच लिख दूंगा। अगर ये अनुमति नहीं देता है तो स्पेस दबा के हम नेक्स्ट वर्ड को टाइप करेंगे। ठीक है, ये हम करेंगे। लेकिन अ, अपने पास टाइपिंग टेस्ट करते हैं हम, तो उसमें क्या होता है कि ये वर्ड जो होते हैं वो हाईलाइट होते हैं। जैसे इसमें टाइपिंग ट्यूटर में हमने देखा, इसमें ये हाईलाइट है। जैसे ही मैं टाइप करूंगा वो वर्ड, वो अक्षर अगर टाइप हो गया तो आगे की जो लाइन वगैरह है, जो टेक्स्ट है वो अपने आप आ जाएगा। इसमें क्या हो रहा है, इसमें एक टाइप करने के बाद में अगला अपने आप आ रहा है। ठीक है, इस प्रकार से ये देखो यहाँ पे गलत हुआ तो गलत होने के बाद में यहाँ पे रेड रेड मार्क हो गया। लेकिन अपने अगर टाइपिंग टेस्ट देंगे किसी विभाग का, किसी प्रतियोगी परीक्षा का, तो उसमें ऐसा नहीं होगा। जैसे ये मैं टाइप करता हूँ, हर किसी के जीवन में अनुशासन अनुशासन सबसे महत्वपूर्ण है। अनुशासन के बिना कोई सुखी जीवन नहीं जी सकता। इस प्रकार से
तो मेरी टाइपिंग जो स्पीड है हिंदी में ऑलमोस्ट अपने 45 की है, और इंग्लिश में मेरी जो टाइपिंग स्पीड है वो 50 प्लस की है। अभी मैं फिलहाल यूडीसी के पोस्ट पर हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम इतना ही सीखेंगे। आगे आने वाली वीडियो में हम सीखेंगे कि इफिशिएंसी का टेस्ट किस प्रकार से होता है, अपनी टाइपिंग स्किल को आप किस प्रकार से इम्प्रूव कर सकते हो। दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लेना। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। धन्यवाद।